नमस्कार। हे गाइस, दिस इज़ शुभलक्ष्मी। वेलकम बैक टू माय चैनल। एंड आज मैं ये वीडियो लेके आई हूँ एक सब्सक्राइबर के लिए, क्योंकि वो बार बार मुझे मैसेज कर रहे हैं कि वो स्नीज एंड ब्लोइंग नाजल को कैसे कंट्रोल करना, कैसे वॉश करना है। उसके लिए मैं एक नाजल जो भी आपका ये बताने वाली हूँ, एक क्रिया जिसका भी नाजल का कुछ भी डिफेक्ट रहा, ये करने से आपका बहुत ये ज़रूर आपको बेनिफिट देगा। तो मैं बताती हूँ, एक्सप्लेन करती हूँ। हाँ, मैं सोच रही थी कि उसको प्रैक्टिकल करके बताऊँ, लेकिन प्रैक्टिकल के लिए मुझे थोड़ा टाइम नहीं मिल रहा है, तो सॉरी फॉर दिस। बट मैं श्योर आपको बताऊँगी। इसको प्रैक्टिकल करके श्योर बताऊँगी। थोड़ा टाइम कम मिल रहा है, तो मैं बता नहीं पा रही हूँ। और आपका इतने सारे मैसेजेस आया है, तो मैं बार बार मैसेज किए इसको बताने के लिए, तो मैं आज उसको एक्सप्लेन कर लेती हूँ। बाद में मैं आपको ज़रूर बताऊँगी प्रैक्टिकल करके। पहले तो हमको जब नाजल के लिए, नाजल का कुछ भी मतलब स्नीजिंग आए कि ब्लोइंग हो, कुछ भी हो, तो इसको क्लीन करने के लिए हमको एक क्रिया करना चाहिए। क्या? हमारा क्रिया तो षट क्रिया है, आपको मालूम है। मैं हमारा षट क्रिया है प्रोसेस पतंजलि अकॉर्डिंग टू हठ योग प्रदीपिका। तो इसको क्या करना है, जो हमारा जो क्रिया में एक नैतिक क्रिया रहता है, तो नैतिक क्रिया टू टाइप्स का है। वन इज सूत्र नीति और अनदर इज जड़ नीति। तो जड़ नीति भी, मैं तो सूत्र नीति ऑलरेडी बता चुकी हूँ, उसको भी करना चाहिए। और जल नीति भी आपको करना चाहिए। जल नीति कैसे करेंगे? तो जल नीति करने से पहले आप क्या करेंगे, एक पॉट लेंगे। वो जल नीति के लिए, क्रिया के लिए एक पॉट मिलता है मार्केट से, वो पॉट लेंगे। मेरे पास नहीं है अवेलेबल, तो मैं दिखा नहीं पाती हूँ। तो क्या करेंगे, वो पार्ट को आप थोड़ा जैसे खड़ा रहेंगे, आप स्टैंडिंग पोजीशन में कर सकते हैं, सिटिंग पोजीशन में भी कर सकते हैं। तो स्टैंडिंग पोजीशन में पहले कीजिए। तो कैसे करेंगे? पहले स्टैंड होंगे, ऐसे समस्थिति पे स्टैंड होंगे। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद आप जैसे समस्थिति में खड़े रहते हैं, वन लेग डिस्टेंस रख के पैर के दोनों बिटवीन द फुट, बिटवीन द फीट, 1 फीट डिस्टेंस, 1 फीट डिस्टेंस से आपको खड़े रहना है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपके वेस्ट को थोड़ा बेंड करना है। वेस्ट को थोड़ा बेंड करके और आपका हेड को टिल्ट, इतना ही करेंगे तो ठीक है। इतना करके क्या करेंगे, वो जो पॉट आपको मिल जाएगा, मार्केट में मिल जाएगा। जलने के लिए पॉट स्पेशली मिलता है, और ऐसे कुछ भी बाउल ग्लास इसमें नहीं हो सकता इसका, क्योंकि वो पॉट सेपरेटली जलने के लिए रहता है। तो उसको क्या करेंगे, पहले बॉयल वाटर लेंगे, उसमें नमक डालेंगे। बॉयल वाटर में नमक डाल के, नमक पानी उसके अंदर डालेंगे। वो पॉट को 50 ग्राम लेफ्ट नाजल से और 50 ml राइट नाजल से उसको 2 बार करना है। तो कैसे करेंगे, उसको पहले आप ऐसे खड़ा रहेंगे समस्थिति पर, पॉट को हाथ से पकड़ेंगे और इनहेल करेंगे। इनहेल करेंगे राइट नस्टल्स, फिर लेफ्ट नस्टल्स, दोनों नस्टल से आपको इनहेल करना है, एक्सहेल करना है। जैसे कपालभाति करते हैं ना क्रिया, कपालभाति कैसे करते हैं, तो इस टाइप का आपको करना है। इसी तरह आपको क्या करना है, इनहेल एक्सहेल करना है। ये कपालभाति क्रिया को भी करना है उसी टाइम। नहीं तो आप वो जो जाएगा वाटर, जो अंदर जाएगा, अगर कुछ भी रहा ना अंदर, तो आपका सिर दर्द देगा। ये करने से आपका नाजल का क्लीन तो होगा, उसके बाद आपका क्या होगा, आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम भी क्लीन हो जाएगा। ठीक है ना। आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम कहाँ से शुरू होता है, नाजल से शुरू होता है ना। तो नाजल क्लीन होने के बाद रेस्पिरेटरी को अंदर जाता है, रेस्पिरेटरी पाइप जो रहता है एसोफेगस के पास जाता है। तो नाजल के ये होता है, वो भी क्लीन हो जाएगा। ठीक है। आपका क्या होगा, उससे आपका कोई ब्रीदिंग का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और आपको कोल्ड फीवर या कुछ हो गया, नाजल में कुछ स्नीज आ गया या ब्लोइंग हो रहा है, तो उसका भी ये क्लीन कर देगा। मैं गारंटी देता हूँ, ये क्रिया करने से आपका नाजल एकदम क्लीन हो जाएगा। ठीक है। और क्या करना है आपको,
फिर क्या करना है, तो ऐसे करके ऐसे खड़ा रहेंगे, स्टार्टिंग पोस्चर में आप खड़ा रहेंगे। उसके बाद आपका या 1 फीट डिस्टेंस रहेगा आपके पैर के अंदर, बिटवीन द लेग्स, बिटवीन द फीट्स, 1 फीट डिस्टेंस। ओके, उसके बाद क्या करेंगे, 1 फीट डिस्टेंस रह के, और वो पार्ट को पहले आप क्या करेंगे, राइट नस्ट्रल से करेंगे, उसके बाद फिर लेफ्ट नस्ट्रल से करेंगे। तो राइट नस्ट्रल से जब करेंगे तो वो पार्ट को जो पाइप जो था होगा उस पार्ट में, वो पाइप को राइट नस्ट्रल से ऐसे लगाएंगे, और आपका हेड को इस जस्ट टिल, ज़्यादा नहीं बेंड करें, ऐसे नहीं बेंड करें, ऐसे करने से आपका मुंह के अंदर पानी जा सकता है, तो ऐसे नहीं करेंगे। क्या करेंगे, जस्ट टिल, इतना ही रखेंगे। ठीक है, मेरे पास अवेलेबल नहीं है, नहीं तो मैं बता देती। और थोड़ा मैं बिजी रह रही हूँ, प्रैक्टिकल करने के लिए मेरे पास टाइम नहीं मिल रहा है बच्चे के कारण, तो मैं श्योर आपको मैं कोशिश करूँगी कि बताने के लिए श्योर आपको बताऊँगी। ये वीडियो देखने के बाद आप थोड़ा आपका मैं सोच मतलब अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा ये क्या कैसे किया जाता है और कैसे आपका ये क्लीन होगा। तो इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। ठीक है, अगर पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएंगे। और स्पेशली मैं 1 सब्सक्राइबर के लिए ये वीडियो बना रही हूँ, और जो जिसके लिए मैं बना रही हूँ उनको मालूम है, वो श्योर मुझे कमेंट में बताएंगे कि क्या मतलब ये आपका कर सकते हैं या नहीं। मैं प्रैक्टिकल करने के लिए ज़रूर कोशिश करूँगी, प्रैक्टिकल करके भी आपको बताऊँगी, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए मैं एक्सप्लेन बार बार बोल रहे हैं, तो इसलिए मैं पहले एक्सप्लेन कर रही हूँ, उसके बाद मैं ज़रूर आपको प्रैक्टिकल करके बताऊँगी। तो क्या करेंगे, ऐसे करके नॉस्ट्रल्स को ऐसे अंदर रखना है थोड़ा, और ये करने के टाइम पे आप क्या करेंगे, मुंह से श्वास लेंगे, इनहेल करेंगे मुंह से। ठीक है, इनहेल एक्सेल मुंह से करेंगे। आपका नोज तो बंद रहेगा ना, तो इसलिए नोज जब नाजल से आप अगर इनहेल क्या एक्सेल करेंगे तो आपका पानी क्या होगा, अंदर जा सकता है, इसीलिए आप अंदर जाएगा ना आपका सिर दर्द देगा, इसलिए आप अंदर नहीं लेंगे। अंदर लेने से आपके खांसी छींक हाँ, पहले पहले इसको जब आप करेंगे तो छींक भी आएगा, स्नीज भी आएगा, तो इसलिए उसको कंट्रोल करना है। हम तो योगिक है ना, कंट्रोल करके ही योग को सिद्ध करना है, तो हमको सब कंट्रोल करके सिद्ध करना है। तो क्या करेंगे, उसके बाद ऐसे रखेंगे, और धीरे से वो वाटर लेफ्ट नस्ट्रल से गिरने लगेगा, नेक्स्ट लेफ्ट नस्ट्रल से वो फॉलिंग होगा। राइट नोज जब आप अंदर लेंगे, पानी जब अंदर लेंगे तो लेफ्ट नस्ट्रल से वो धीरे से एक सुत्ते के समान, मुंह के अंदर नहीं लेना है, मुंह के अंदर श्वास लेना है सिर्फ, और मुंह के अंदर अगर पानी जाता है उसको ग्लिटरना नहीं, अगर उसको आप स्वेले कर लेंगे तो अंदर चले जाएगा, पानी अंदर चले जाएगा। आपको पानी अंदर नहीं लेना है, आपको बाहर निकालना है, क्योंकि आपका नोज को क्लीन करना है, इस नस्ट्रल से जाएगा, इस नस्ट्रल से बाहर आएगा। तो आपको ऐसे खड़े रह के जस्ट टिल ऐसे ही हेड को रखना है, और करके पानी लेना है, और इस नस्ट्रल से इसको गिरेगा। हो गया ये 1 टाइप ऑफ नाजल क्लीनिंग। और एक है, क्या बताऊंगी मैं आपको, तो सूत्र नीति में बता चुकी थी। सूत्र नीति एक नस्ट्रल से लो और मुंह से निकालो, वो जो अंदर का जो क्लीन रहता है उसको हो जाए। और ये जल नीति, सूत्र नीति, ये सब करने से आपका साइनसाइड जो प्रॉब्लम रहता है उसका भी क्लीन हो जाएगा, और रेस्पिरेटरी सिस्टम भी आपका क्लीन रहेगा, रेस्पिरेटरी सिस्टम आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक है, और आपका नाजल भी क्लीन हो जाएगा। इसको करने से बहुत बेनिफिट। और एक हमारा प्राणायाम है, इसको करने से भी आपका मतलब नाजल क्लीन होगा। वो प्राणायाम क्या है, वो है नाड़ी शुद्धि प्राणायाम। आप पहले बैठ लेंगे सिद्धासन में। ठीक है, मैं प्राणायाम के बारे में कुछ नहीं अभी तक बताई, मैं बताऊंगी धीरे धीरे। मैं एक प्राणायाम बोलती हूँ क्योंकि ये आपके नाजल के लिए बहुत ही ये है। ठीक है, ये प्राणायाम आपके नाजल क्लीन के लिए जाता है, तो इसलिए मैं बता। आपका नाड़ी शुद्धि प्राणायाम कैसे करना है, पहले आप बैठेंगे, ये है चिन्ह मुद्रा, चिन्ह मुद्रा में रखेंगे हाथ, और बैठ जाएंगे। सिद्धासन हो, कुछ भी मेडिटेशन आसन में आप बैठ सकते हैं, पद्मासन हो, सिद्धासन हो, या सुखासन हो, कुछ भी आसन में आप मेडिटेटिव आसन जो भी है आप बैठ जाएंगे। तो बैठ के आपको क्या करना है, ये जो हमारा उंगल रहता है, इसको ये फिंगर इसके ऊपर ऐसे रखना है। ठीक है,
ऐसे रखना है, रख के और ये इसको बंद करना है, ये दोनों को। ठीक है ना? अब इज इट क्लियर? ओके। उसके बाद क्या करेंगे ये चिन्ह मुद्रा में रहना है। ठीक है, ये चिन्ह मुद्रा में रहना है ऐसे। और इसको क्या करेंगे, पहले आप याद रखिए कुछ भी प्राणायाम करें आप लेफ्ट नस्टल से पहले इनहेल करेंगे, राइट से नहीं, लेफ्ट से करेंगे, राइट से निकालेंगे, फिर राइट से करेंगे, फिर लेफ्ट से निकालेंगे। ये है नाड़ी शुद्धि प्राणायाम। इसको करने से भी आपका नाजल क्लीनिंग होता है। ठीक है, तो कैसे करेंगे? पहले क्या करेंगे, पहले इसको बंद करेंगे और लेफ्ट नस्टल से इनहेल करेंगे। ठीक है, इनहेल करके इसको बंद कर देंगे। आप जो इनहेल किए हैं, जो ब्रीथ लिए हैं अंदर, उसको थोड़ी देर रुकेंगे और एक बंद है इसे इस उज्जैन सॉरी वो जलंधर बंध इसको बोलते हैं। जलंधर बंध करके उसको थोड़ा ऐसे करके मैं दिखाती हूँ। ठीक है, पहले क्या करेंगे, इसको अंदर लेंगे, लेफ्ट नोस्ट्रल से लेंगे अंदर, उसके बाद उसको बंद कर लेंगे और जलंधर बंद करेंगे। उसके अंदर थोड़ी देर रुके, मतलब रुकना है आपको। अंदर जो इनहेल किए हैं वो निश्वास को थोड़ी देर अंदर रुकना है। उसके बाद लेफ्ट ओपन करेंगे, उसके बाद उसको एक्सहेल करेंगे। ठीक है, फिर लेफ्ट नोस्ट्रल से, फिर राइट नोस्ट्रल से फिर अंदर लेंगे, फिर लेफ्ट नोस्ट्रल से। ऐसे ही आपको करना है 5 टाइम। पहले 5 टाइम कीजिए, उसके बाद इंक्रीज करना है आपको। धीरे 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 करके इंक्रीज कर सकते हैं, लेकिन पहले आप इंक्रीज नहीं कर सकते हैं। आपको भी पहले क्या करेंगे, आपको भी बहुत मतलब चिड़चिड़ा लगेगा, कितनी बार मैं करूँगी, ये करूँगी, वो करूँगी, आपको लगेगा। फिर भी आपको करना है कंट्रोल करके। ठीक है, योग सिद्धि के लिए किया जाता है, तो हमको सिद्धि करने के लिए खुद को ही कंट्रोल करके हम खुद को ही हमको क्या करना है, ये सब चीज़ों में ऐड करना है, तो आप कर पाएंगे, नहीं तो नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो इसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद आप ये नाड़ी शुद्धि प्राणायाम करेंगे। और ये और एक प्राणायाम है भस्त्रिका प्राणायाम। भस्त्रिका प्राणायाम भी आप करेंगे। जैसे कपालभाति क्रिया करते हैं ना, कपालभाति क्रिया में ये जो हाथ आप चिन्ह मुद्रा में नहीं रखेंगे, ये हाथ ऐसे रखेंगे। ठीक है, ऐसे बैठ जाएंगे। आप एक्सहेल करेंगे, स्ट्रोक आवाज होगा। एक्सहेल जब करते हैं तो आपका स्टोमक अंदर जाएगा, ऐसे जाएगा, और ये जो स्ट्रोक का आवाज आपको सुनाई देगा, जोर जोर से आवाज सुनाई देगा। ऐसे ही तो भस्त्रिका प्राणायाम ऐसे ही है, लेकिन उसको इनहेल और एक्सहेल, इनहेल और एक्सहेल, इनहेल और एक्सहेल करना है। इसको लेकिन ऐसे चिन्ह मुद्रा में रख के करना है, क्योंकि ये एक प्राणायाम है और कपालभाति एक क्रिया है। कपालभाति क्रिया में जाता है। जैसे क्लीनिंग के लिए हम लोग कैसे करते हैं, क्लींजिंग के लिए हम सब क्रिया करते हैं, अंदर का जो क्लीनिंग के लिए हम सब क्रिया करते हैं। जैसे कि नाजल क्लीनिंग हो, एसोफेगस क्लीनिंग हो, रेस्पिरेटरी सिस्टम क्लीनिंग हो, जो भी क्लीनिंग हो, हमारे अंदर का जो क्लीनिंग रहता है, इसके लिए हम सब क्रिया करते हैं। जैसे कि कपालभाति क्रिया करने से आपका अग्नि संचालन, जब जो हजम नहीं होता है, एसिडिटी हो जाता है, खाद्य मतलब हमारा जो जठराग्नि को उत्तेजित करने के लिए ये क्रिया किया जाता है। क्योंकि ये क्रिया जठराग्नि ठीक रहेगा तो आपका खाद्य सब कुछ, मतलब जो भी खाएंगे ना, अंदर लेंगे, उसको हजम शक्ति ठीक से हो जाएगा। हजम शक्ति ठीक से होगा तो नेक्स्ट खाना खा सकते हैं। आपका शरीर, मतलब शरीर को ये पोषण मिल सकता है। अगर आपको भूख नहीं लगता है तो आप मतलब खाना नहीं खा रहे ठीक से, तो ये आप ये समझ लेने कि आपका शरीर का पार्ट्स क्या है, वो ठीक नहीं है, वो आप हजम नहीं कर पा रहे। इसीलिए आपको कपालभाति क्रिया करने से ये जठराग्नि को उत्तेजित करेगा और ये हजम शक्ति बढ़ाएगा। ठीक है, तो ये है, ऐसे बैठेंगे, हाथ को ऐसे रख के, सिद्धासन पे रख के ऐसे करेंगे। ये है क्रिया।
कपालभाति क्रिया। और भस्त्रिका क्या है, ये एक प्राणायाम है। प्राणायाम करने से आपको चिन मुद्रा में रहना है। जैसे आप आँख जब क्लोज, यू क्लोज योर आईज, देन यू नो योर फॉल्स, जो पल्स है अप एंड डाउन, अप एंड डाउन, अप एंड डाउन, ऐसे हो रहा है। आप इनहेल करेंगे, एक्सहेल करेंगे, इनहेल करेंगे, जब इनहेल करेंगे ये अंदर जाता है, फिर जब एक्सहेल करेंगे ये बाहर आता है। इससे आपको महसूस होगा कि मैं क्या कर रही हूँ, मैं प्राणायाम कर रही हूँ करके आपका। और एक बात ध्यान रखिए, जब प्राणायाम करते हैं किसी के मतलब कोई आवाज़ वगैरह आए, कुछ भी हो, उसको ध्यान नहीं देना। क्या सिर्फ आप प्राणायाम में ध्यान दीजिए। चिन मुद्रा पल्स को अप डाउन ऐसे हो रहा है, इसको आप ध्यान में रखिए, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे, भस्त्रिका प्राणायाम ऐसे करेंगे। जब भस्त्रिका प्राणायाम करेंगे आप ऐसे ही इनहेल एक्सहेल, इनहेल एक्सहेल, इनहेल एक्सहेल करके आप स्टॉप, इनहेल करके जोर से इनहेल लेंगे, उसके बाद स्टॉप कर लेंगे, इसको नोज को क्लोज कर लेंगे और जलंधरी बंद हो ऐसे बंद कर लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद थोड़ा मुंह खोलेंगे और लेफ्ट नोस्ट्रिल से उसको एक्सहेल करना है। एक बात ध्यान रखिए, लेफ्ट ही आपका, लेफ्ट नोस्ट्रिल से आपको करना है, राइट से नहीं। ये करने से भी आपका नाजल क्लीनिंग हो जाएगा, ठीक है। और एक और आप जब आसन करेंगे प्रोन में रहना है। प्रोन में रहकर धनुरासन हो या धनुरासन हो, प्रोन में कुछ भी आसन में आपको नहीं बताई, मैं बता दूंगी। ये आसन करने से भी आपका नोज का ये क्लीनिंग हो जाएगा। ये भी, ये सब करना आपके लिए ज़रूरी है, क्योंकि ये जब आपका जो कोल्ड रहता है, किसी किसी का वो नोज में ब्लॉकेज हो जाता है, ब्लॉकेज जैसा, और निश्वास भी ठीक से नहीं ले पाते हैं। ये सुबह और शाम को ये करने से आपका नाजल क्लीनिंग रहेगा और आपको बहुत अच्छा लगेगा। रेस्पिरेटरी सिस्टम भी, जिसका आस्थमा ये वगैरह रहता है, हाई ब्लड प्रेशर को भी ये ठीक करता है, ठीक है। तो इसको करना बहुत ही ज़रूरी है। मैं कोशिश करूँगी कि मैं प्रैक्टिकल बताने के लिए, मैं इसके लिए क्षमा चाहती हूँ, बहुत लेट हो गया ये वीडियो अपलोड करने के लिए। मैं एक्सप्लेन इसीलिए कर रही हूँ कि मैं अभी उसको मतलब वो जो क्रिया है मैं अभी कर नहीं सकती, तो मैं ज़रूर आपको ये क्रिया करके पोस्ट करूँगी। आपको भी मतलब ये मिलेगा मतलब आप खुशी होंगे। तो आई होप ये वीडियो आपको बहुत पसंद आए। तो अगर पसंद आएगी तो लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताना कैसा लग रहा है करके, ठीक है। और सब्सक्राइब माई चैनल। अगर कोई न्यू देख रहे हैं मेरे चैनल को, तो मेरे प्लेलिस्ट में जाके सब कुछ आपको दिखना है। उसके बाद बताना है कि अच्छा लगता है या बुरा लगता है। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल और बेल आइकन को दबाना तो मत भूलिए, क्योंकि मैं जो न्यू वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास बहुत जल्दी जाके पहुँच जाएगा। तो इसीलिए आपको बेल आइकन को भी दबाना है, ठीक है। आई होप दिस वीडियो इज़ लाइक यू लाइक द वीडियो। और जो मेरे जो सब्सक्राइबर ने मुझे मैसेज किए थे, मुझे लगता है कि ये वीडियो देख के आपका मतलब आप क्लियर हो गए होंगे कि नाजल के लिए क्या क्या करना है। तो मैं आपको वादा करती हूँ कि आपको ज़रूर मैं प्रैक्टिकल करके वीडियो पोस्ट करूँगी आपके लिए। तो स्पेशली मैं उनके लिए ही ये वीडियो बनाई हूँ। आई डोंट नो ही एंड सी बट मुझे लगता है कि उनको बहुत पसंद आएगा वीडियो। थैंक यू, बाय बाय, लव यू ऑल।